हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मेडिकल एंड फार्मासिस्ट सॉल्यूशन। हम शेख मोहिउद्दीन फार्मासिस्ट बोल रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं हनीमिस्ट सिरप के बारे में। हनीमिस्ट सिरप एक सेफ आयुर्वेदिक कफ फार्मूला टोटली आयुर्वेदिक मेडिसिन है, आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी मेडिसिन। मेडिसिन का कहाँ मिलता है, इसका काम कैसे क्या है एंड इसका कीमत क्या है एंड डोज क्या है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हनीमिस्ट कफ सिरप एक हनी एंड तुलसी बेस्ड कफ सिरप है 100 ml का। इस सिरप का कॉम्पोजिशन है एच 5 ml कंटेंट्स हनी, तुलसी, संथी, मुलैठी, बनस्पा, पुदीना एंड पिपली। ये सब पूरा नेचुरल क्रूड ड्रग के साथ मिला के ये दवा बनता है। ये बहुत अच्छा एक मेडिसिन है आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी का। इसका डोज है एडल्ट पेशेंट का जिसका उम्र 18 साल का ज़्यादा है वो 2 चम्मच से 3 चम्मच दिन में 2-3 बार खाने के बाद ले सकते हैं और एज डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन डॉक्टर के सलाह ले सकते हैं। जो लोग चिल्ड्रेन है जिसका उम्र 5 साल है वो एक चम्मच मतलब 5 ml दिन में 2 बार खाने से बाद खा सकते हैं। जिसका उम्र 10 ईयर्स मतलब 10 ईयर्स है वो 7.5 ml के दिन में 2-3 बार खा सकते हैं। इस सिरप का प्रिजर्वेटिव ऐड किया गया सोडियम मिथाइल पैराबेन IP, सोडियम प्रोपाइल पैराबेन IP एंड सोडियम बेंजोएट IP एंड कुछ केमिकल कलर मिला है कैरामेल एंड कंटेंट सैकरिन सोडियम IP इंडियन फार्माकोपिया 0.03%। इस सिरप का कीमत 90 रुपीज़ है। इस सिरप का खाने से पहले एक बार चेकिंग कर ले ताकि मेडिसिन अच्छे से काम करे। इस मेडिसिन को बच्चे से दूर रखे एंड कोल्ड एंड ड्राई प्लेस में रखे जाते मेडिसिन ठीक ठाक रहे। इस मेडिसिन का काम क्या होता है, किस लिए खाते हैं? जो लोगों का ज़्यादा कफ है मतलब गीला काशी है, कफ है, बहुत चेस्ट में घड़ आती है, प्रोडक्शन नहीं होता है म्यूकस, इसलिए सिरप दे जाते हैं। इस सिरप खाने से बाद बहुत रिलैक्स होता है जो थ्रोट का जिस लोगों का स्नीचिंग एंड शॉर्ट थ्रोट है उस लोगों का ये दवा अच्छे से काम करेगा। ये पूरा टोटली आयुर्वेदिक फॉर्मूलेशन में मैन्युफैक्चरिंग किया गया हनी एंड तुलसी बेस्ड कफ सिरप। इस सिरप का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। हर लोग इस सिरप का सेवन करें। जिस पेशेंट को ये तकलीफ़ है आप लोग ज़रूर मेडिसिन यूज करें। ये मेडिसिन आपका नज़दीक रिटेल मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा, नहीं मिला तो ऑर्डर दे दीजिएगा, मेडिसिन मिल जाएगा। इस सिरप का गेटअप ऐसा दिखता है। इस सिरप में 100 ml का कंटेनर आता है। इस सिरप का मैन्युफैक्चरिंग क्या है एंड मार्केटिंग क्या है, स्मार्ट लैबोरेटरी प्राइवेट लिमिटेड बहुत अच्छा सा कंपनी है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस सिरप का रिव्यू के बाद जो आदमी का समझ में दिक्कत है तो ज़रूर कमेंट करें। हम कमेंट में रिप्लाई करें, हम रिप्लाई दे देगा। जिसका समझ में नहीं आया वीडियो का कुछ सिरप के बारे में नहीं पहचाना, कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, वो कमेंट बॉक्स से कमेंट करें, हम रिप्लाई कर देगा। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।